Start. So today we will study the third heart sound and the fourth heart sound. We were studying in our last classes heart sound. तो फर्स्ट सेकंड हर्ट साउंड हम पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं. आज हम थर्ड और फोर्थ हर्ट साउंड पढ़ेंगे. तो थर्ड हर्ट साउंड का जो पहला पॉइंट है दैट इज कि इसका कार्डियक साइकिल के साथ रिलेशन क्या है. मतलब कार्डियक साइकिल की कौन सी अवस्था में थर्ड हर्ट साउंड उत्पन्न होती है. तो जो कार्डियक साइकिल का रैपिड फिलिंग फेज है उस रैपिड फिलिंग फेज में थर्ड हर्ट साउंड उत्पन्न होती है. तो रैपिड फिलिंग फेज में थर्ड हर्ट साउंड उत्पन्न हो गई. ठीक है. उसके बाद क्यों उत्पन्न हो रही है? क्योंकि एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर ब्लड बहुत तेजी से रस के साथ बह रहा है. एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर ब्लड बहुत तेजी से रस के साथ बह रहा है, इसलिए थर्ड हर्ट साउंड उत्पन्न हो रही है. जैसा कि मैं बोलता हूँ कि खाली बाल्टी में जब टंकी चलाते हैं तो आवाज होती है. इन द सेम वे वेंट्रिकल खाली था, ब्लड बहुत रस के साथ बहा. तो जब हमने पढ़ा था कि हार्ट साउंड के उत्पन्न होने के दो कारण, सेकंड कारण था टर्बुलेंस ऑफ ब्लड. So that is because of turbulence of blood while the flowing of blood from atrium to ventricle with rush. Got it? तो पहला पॉइंट कि इसका कार्डियक साइकिल से क्या रिलेशन था. दूसरा पॉइंट कि क्यों उत्पन्न हो रही थी, क्योंकि ब्लड रैपिड फ्लो कर रहा था एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर. फिर तीसरा पॉइंट कि कहाँ पे सबसे अच्छी सुन सकते हैं. तो जो हेल्दी अडल्ट है उसमें अपेक्स बीट एरिया, ये अपेक्स बीट एरिया कहाँ होता है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस. कौन सा स्पेस? फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस. अब फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस का मतलब पांचवी रिब्स के नीचे वाला जो स्पेस है, छठी रिब्स के ऊपर और पांचवी रिब्स के नीचे वाला स्पेस है. फिर मिड क्लेविकुलर लाइन पे जस्ट मीडियल साइड. तो मिड क्लेविकुलर लाइन जैसे मैंने एक क्लास में बनाया था 3.5 इंच स्टर्नम लेफ्ट साइड में, तो या तो 3.5 इंच चले जाओ नाप के, या फिर मिड क्लेविकुलर लाइन पे मीडियल साइड में. कौन से स्पेस पे? फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे मिड क्लेविकुलर लाइन के जस्ट मीडियल. किसमें? नॉर्मल हेल्दी अडल्ट में. बच्चों में लेफ्ट लैटरल डिक्युबाइटस पोजीशन. तो लेफ्ट लैटरल डिक्युबाइटस पोजीशन मतलब बच्चा लेफ्ट साइड में लेफ्ट करवट में होकर लेट गया. तो जब लेफ्ट करवट में होकर लेटेगा तो निप्पल पे ठीक निप्पल के नीचे लगा दो. निप्पल कहाँ आता है? फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे आपको ये साउंड सुनाई दे जाएगी. फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे ये साउंड सुनाई दे जाएगी. राइट. तो पहला पॉइंट हमने पढ़ा कि इसका कार्डियक साइकिल से क्या रिलेशन था. तो रैपिड फिलिंग फेज के समय ये हमें उत्पन्न होती है. क्यों उत्पन्न होती है? क्योंकि ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर बहुत रश के साथ बह रहा था, इसलिए ये उत्पन्न हुई. कहाँ पे सुन सकते हो? बड़े आदमियों में फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे मिड क्लेविकुलर लाइन के जस्ट मीडियल. छोटे बच्चों में लेफ्ट लैटरल डिक्युबाइटस पोजीशन पे फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे निप्पल के ठीक नीचे. ठीक है. उसके बाद आया होती कैसी है? लो इंटेंसिटी लो पिच. उसके बाद कब उत्पन्न होती है? 2 से 4, 0.02 to 0.04, 0.7 to 10, 7 से 10, 0.07 से 0.10 सेकेंड. तो कब उत्पन्न होती है? 7 से 10, 0.07 से 0.10 सेकेंड. ठीक है. उसके बाद 4 पॉइंट हमने पढ़ लिए. पहला पॉइंट की क्यों उत्पन्न हुई. दूसरा पॉइंट हमने पढ़ा कहाँ उत्पन्न हुई. तीसरा पॉइंट कब उत्पन्न हुई और कैसी है. लो इंटेंसिटी लो पिच. क्यों उत्पन्न हुई? जब ब्लड रैपिड फ्लो के साथ बह रहा है एट्रियम से वेंट्रिकल की ओर. कब उत्पन्न हुई? कि जब ब्लड के बहने की वजह से. कब उत्पन्न हुई? 0.7 to 0.10 सेकेंड. ठीक है. एक रिलेशन हम पढ़ चुके हैं इसके साथ कार्डियक साइकिल के साथ कि कार्डियक साइकिल के रैपिड फिलिंग फेज में उत्पन्न होती है. दूसरा रिलेशन हमें पढ़ना है ईसीजी की वेव के साथ. तो आर वेव हो गई थी फर्स्ट हर्ट साउंड के साथ, टी वेव हो गई थी सेकंड हर्ट साउंड के साथ. तो टी और पी के बीच में ये साउंड जो है वो देखी जाती है या हिलती है. राइट. तो 4 पॉइंट क्यों, कहाँ, कब और कैसे. क्यों मतलब किसकी वजह से उत्पन्न हो रही है? ब्लड बहुत तेजी से जा रहा है. कब उत्पन्न, कहाँ पे सबकी सुनाई देगी? फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस बड़े आदमियों में, फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस छोटे बच्चों में. कैसी है? लो इंटेंसिटी लो पिच की है. ठीक है. ड्यूरेशन क्या है? 7 से 10, 0.07 to 0.10 सेकेंड. दो रिलेशन, एक कार्डियक साइकिल के साथ और दूसरा ईसीजी के साथ. कार्डियक साइकिल के साथ रैपिड फिलिंग, ईसीजी के साथ टी वेव और टी वेव के बीच में. फिर है अप्लाइड फिजियोलॉजी. तो अप्लाइड फिजियोलॉजी नॉर्मली किसी अडल्ट हेल्दी इंडिविजुअल में सुनाई नहीं देती है, लेकिन फिजियोलॉजिकली किसमें मिल सकती है? एथलीट्स और यंग इंडिविजुअल्स.
तो एथलीट्स, कोई दौड़ने वाला धावक या फिर यंग इंडिविजुअल्स भी स्टेथ की सहायता से अगर आप थर्ड हार्ट साउंड सुन रहे हो तो वो नॉर्मल है, एबनॉर्मल नहीं है। लेकिन अगर किसी 40 साल के व्यक्ति में सुन रहे हो तो वो एबनॉर्मल है। तो नॉर्मली कहाँ सुनाई देगी? एथलीट्स और यंग इंडिविजुअल्स में। एबनॉर्मली कहाँ सुनाई देती है? एबनॉर्मली सुनाई देगी कब? कि जब एओर्टिक रिगर्जिटेशन हो रहा हो। रिगर्जिटेशन का मतलब कि चीजें वापस आ रही हो। तो जैसे क्या है कि एओर्टा का वॉल बंद हो गया, जब एओर्टा का वॉल बंद हो जाएगा तो ब्लड वेंट्रिकल से एओर्टा की ओर नहीं जाना चाहिए, लेकिन बंद होने के बाद भी ब्लड थोड़ा थोड़ा ऊज हो रहा है, दैट इज रिगर्जिटेशन। दैट इज रिगर्जिटेशन। तो जैसे हम क्या होता है, कभी कभी मुंह में खट्टा पानी आता है, तो दैट खट्टा पानी आना इज रिगर्जिटेशन, गैस्ट्रिक जूसेस का। तो ऐसे ही एओर्टिक वॉल बंद हो गए, फिर भी एओर्टा की ओर ब्लड थोड़ा थोड़ा जा रहा है, तो दैट इज एओर्टिक रिगर्जिटेशन। दूसरी कंडीशन है कार्डियक फेलियर। तो कार्डियक फेलियर में भी ये क्या होता है, ये जो साउंड है वो आपको मिलती है। तो अगर 40 साल के किसी व्यक्ति में थर्ड हार्ट साउंड मिल रही है, दैट मीन्स इट इज पैथोलॉजिकल। इट इज पैथोलॉजिकल। किसी 17 साल के जवान लड़के में मिल रही है, इट मीन्स इट इज, ठीक है, समझ आ गया।